हे एवरीवन, तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में बर्गर बंस बनाए थे, नॉट एक्चुअली लास्ट वीडियो में, लास्ट एज इन लास्ट थर्ड वीडियो में हमने बर्गर बंस बनाए थे। तो उसमें हमने ये बोला था कि बाकी की चीज़ें यानी कि बर्गर की जो पैटीज़ होती हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। तो इस वीडियो में हम बर्गर की पैटीज़ बनाएंगे, वो भी दो तरह से। फर्स्ट वन जो कि मैकडोनल्ड्स के जैसे होगी डीप फ्राइड, एंड सेकंड वन होगी जो शैलो फ्राइड होगी। ये उन लोगों के लिए है जो ऑयल को लेकर थोड़े कॉन्शियस होते हैं। सो अभी हम किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, लेट्स स्टार्ट। कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल डालें। अब ऑयल में चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डालकर सौते करें। अब पैन में चॉप्ड गार्लिक एंड ग्रीन चिलीज डालें। पैन में डाइस्ड कैप्सिकम डालें। और फिर बॉइल्ड कॉर्न डालें। यहाँ पर मैंने पोटैटो एंड वेजिस को थोड़ा सौते किया था, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे बिना सौते किए डायरेक्टली मिक्स करके पैटी बना सकते हैं। अब बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटो डालकर इसे मिक्स करें। अब इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करें और ऊपर से चीज़ डाल लें। यहाँ पर मैंने होममेड चीज़ का यूज़ किया है। अगर आपको होममेड चीज़ की रेसिपी देखनी है तो आप आई बटन पे क्लिक कर इसे देख सकते हैं। जैसे कि आपने देखा, यहाँ पर मैंने कैप्सिकम और कॉर्न यूज़ किया है पोटैटो के साथ, लेकिन इसकी जगह पे आप कोई भी वेजेस यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मटर। अगर आपके पास कोई भी वेजेस नहीं है तो भी आप सिर्फ आलू की पैटी बना सकते हैं। यहाँ पर पैटी कोट करने के लिए हमने स्लरी और ब्रेड क्रम्ब बना लिया है। ये बनाने के लिए हम 1 टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च एंड 1 टेबलस्पून रिफाइंड फ्लावर यानी कि मैदा लेंगे और उसमें 2 टेबलस्पून वाटर ऐड कर मिक्स करेंगे। अब हम इन पैटीज़ को फ्रिज में अप्रोक्सीमेटली 1 आवर के लिए रख देंगे। पैटीज को फ्रिज से निकालकर इन्हें गरम तेल में डीप फ्राई करें। जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाएं। अब हम बर्गर को असेंबल करेंगे। बर्गर को 2 भाग में डिवाइड कर लें। अब इसमें 1 बाय 1 मेयोनेज़, पैटीज़, टमाटोज एंड अनियन, चीज़ एंड अपर बन प्लेस करें। अब बर्गर को अप्रॉक्सीमेटली 1.5 मिनट के लिए रीहीट करें। हम शैलो फ्राइड बर्गर पैटी बनाएंगे। उसके लिए हमें पोटैटो की पैटी बनाकर उसे कॉर्नफ्लावर से कोट करके रखना है। अब पैन में 2 टेबलस्पून ऑयल डालें। और इसमें एक एक करके पैटीज को प्लेस करें। पैटी को दोनों साइड से कुक करें। जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो। अब पैटीज को पैन से निकाल लें। अब हम बर्गर को असेंबल करेंगे। यहाँ पर मैंने 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ बन लिए।
फर्स्ट वन जो कि ओवन में बेक्ड है, सेकेंड वन जो कि मैंने कढ़ाई में बेक किया है, थर्ड बन होल व्हीट फ्लावर का बन है। अगर आपको बन बनाने की रेसिपी देखना है तो आप आई बटन में क्लिक कर इसे देख सकते हैं। Now I think you must be craving for burger. So what are you waiting for? Try this recipe and share with everyone. Challenge your friends to make this recipe from the scratch. अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।